रुको, तुम्हारा भी गला जल रहा है, सालों से बैठी खांसी जा नहीं रही, तो बस ये काम करो, आपकी खांसी भी जड़ से पीछा छोड़ देगी। सबसे पहले 1 चम्मच में थोड़ा शहद लो, फिर उसमें चुटकी भर काला नमक और काली मिर्च डालो और इस चम्मच को थोड़ी देर गैस पर गर्म करो। अब इसको थोड़ा मिक्स करो और ठंडा करके थोड़ा थोड़ा चाटो। आपकी सालों पुरानी खांसी, गला दर्द, खराश सब जड़ से पीछा छोड़ देंगे। और हाँ लाडले, अगर तुझे सच में हेल्दी रहना है और खांसी को जड़ से खत्म करना है तो वीडियो लाइक करके फॉलो करो और कमेंट में लिखो हेल्दी।